Hello everyone, this is me Mahi1 and welcome back to my channel Happy Day Montessori। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जी की 2 डिफरेंट साउंड्स। जी की कौन कौन सी साउंड्स हैं जब बच्चों को फोनिक्स स्टार्ट करवाई जाती है तो बिल्कुल स्टार्ट में बच्चे को जी की ग साउंड करवाई जाती है जो कि हार्ड साउंड है। उसकी सॉफ्ट साउंड बच्चे को स्टार्ट में नहीं करवाई जाती जो कि जे साउंड है। इंग्लिश में अल्फ़ाबेट्स 26 हैं बट जो उनसे साउंड्स बनती हैं वो 44 हैं। कुछ लेटर्स ऐसे हैं जिनकी डबल साउंड्स हैं जैसा कि जी की हैं। जी की 2 साउंड्स हैं, एक हार्ड साउंड और दूसरी सॉफ्ट साउंड। हार्ड साउंड ग साउंड है और जो सॉफ्ट साउंड है वो ज साउंड है। जैसा कि ग्रास ग ग्रास ये हार्ड साउंड है और जब हम मैजिक या जिराफ, सबसे सिंपल एग्जांपल जिराफ लेंगे तो ज ये सॉफ्ट साउंड है क्योंकि ये जे साउंड है। आज मैं आपको रूल्स बताती हूँ कि हार्ड एंड सॉफ्ट साउंड इसके क्या रूल्स हैं। हार्ड साउंड ग साउंड होती है और सॉफ्ट साउंड जो है वो ज साउंड है, जे जैसी साउंड है। आज यही रूल्स डिस्कस करते हैं कि हार्ड साउंड में कौन कौन से लेटर्स जी के बाद आएँ तो वो हार्ड साउंड क्रिएट करेंगे और कौन से ऐसे लेटर्स हैं जो जी के बाद आएँ तो सॉफ्ट साउंड प्रोड्यूस करेंगे। बच्चे जब रीडिंग स्टार्ट करते हैं तो एक जगह जहाँ पे वो जी फॉर ग्लास रीड करते हैं ग ग्लास और दूसरी जगह वो जी फॉर जिराफ करते हैं ज जिराफ, तो वहाँ पे वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो आज यही चीज़ डिस्कस करेंगे। इसका रूल ये है कि जहाँ कहीं भी जी के बाद आई ई वाई आएगा तो वहाँ पे सॉफ्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। जैसा कि मैजिक, अब जी के बाद यहाँ पर देखें आई आया है तो जी के बाद जहाँ भी आई ई वाई आएगा तो जे साउंड क्रिएट होगी, यानी हम उर्दू में बात करें तो जीम की साउंड। जैसा कि मैजिक, इंजन, अब इंजन में भी जी के बाद आई है तो जे साउंड है। नेक्स्ट है मार्जिन, मार्जिन में भी जी के बाद आई है तो ये सब क्या है, सॉफ्ट साउंड है जो कि मैंने जे से शो की हैं। अब इसी तरह बिल्कुल जी के बाद अगर ई आता है तब भी जी की सॉफ्ट साउंड क्रिएट होगी, जैसा कि जी के बाद आई आया और नेक्स्ट हम देखेंगे जी के बाद वाई आता है। तो ये है सॉफ्ट की। आपने बच्चे को स्टार्ट से ही ये रूल्स ज़रूर करवाने हैं ताकि बच्चा कंफ्यूज ना हो। जी के बाद अब देखें ई आ रहा है, जी के बाद अगर ई आ रहा है जैसे कि पेज PAGE, जी के बाद ई आ रहा है तो ये सॉफ्ट साउंड है। नेक्स्ट है लार्ज, अब इसमें भी जी के बाद ई है। जनरल, जनरल में देखें जी के बाद ई है तो ये सब क्या एग्जाम्पल है सॉफ्ट साउंड की, जी की सॉफ्ट साउंड। कौन कौन सी होती हैं, जहाँ पर जी के बाद आई आए किसी भी वर्ड में या जी के बाद ई आए या जी के बाद वाई आए। अब वाई में जैसे देखें जिम, जिम में देखें वाई है तो कौन सी साउंड है, जी साउंड जिम। नेक्स्ट है एनर्जी, एनर्जी में देखें जी के बाद वाई है। नेक्स्ट है हमारे पास इजिप्ट, इजिप्ट में भी जी के बाद वाई है। तो ये रूल्स आपने याद रखने हैं, जी के बाद कहीं पे भी आई ई वाई आता है तो वो सॉफ्ट साउंड देगा। अब अगर जी के बाद कहीं पे भी कॉन्सोनेंट आता है, जी के बाद नेक्स्ट लेटर कोई सा भी कॉन्सोनेंट है तो वो क्या होगा, हार्ड साउंड देगा। या आई ई वाई के अलावा कोई सा भी आता है वोवल, ए आ जाता है या यू आ जाता है तो अब देखिए कॉन्सोनेंट यहाँ पे जी के बाद एल आया है तो ग की साउंड देगा। और यहाँ पे ग्रेट है, ग्रेट में भी जी के बाद आर है तो ग ग्रेट। और गम में भी देखें GUM तो हार्ड साउंड देगा, जो ग साउंड है वो हार्ड साउंड है। कॉन्सोनेंट के अलावा आपने याद रखना है वोवल्स में से ए एंड यू भी अगर आते हैं तब भी क्या होगा, हार्ड साउंड होगी। तो ये थे कुछ सिंपल से रूल्स जो हमें फॉलो करना पड़ते हैं जी की 2 साउंड्स प्रोड्यूस करते वक्त। अब नेक्स्ट ऐसा है क्योंकि इंग्लिश ने डिफरेंट लैंग्वेजेस से कुछ वर्ड्स लिए हैं जैसा कि मोस्टली फ्रेंच से, तो कुछ एक्सेप्शंस भी हैं।
जिसमें क्या होता है कि हम चाहे जितने भी रूल्स को फॉलो करें, कुछ वर्ड ऐसे हैं जो इंग्लिश लैंग्वेज के अपने नहीं हैं, तो वहाँ पे ये रूल्स भी वर्क नहीं करते। जैसा कि गिव है, यहाँ पे जी के बाद आई है, लेकिन फिर भी हम इसकी ग साउंड प्रोड्यूस करते हैं, जैसा कि GIVE गिव। अब नेक्स्ट है GET गेट। गेट में भी जी के बाद ई है, फिर भी ये कौन सी साउंड है? ग साउंड है। गर्ल में भी आई मौजूद है जी के बाद, फिर भी ये ग साउंड है। इसी तरह फिंगर, बिगन एंड फॉरगिव में भी चाहे जी के बाद ई आई मौजूद है, लेकिन फिर भी इसकी ग साउंड है, ना कि ज साउंड। तो इसी तरह जो मोस्टली रूल्स हैं वो यही हैं कि सॉफ्ट साउंड तब आएगी जब जी के बाद आई होगा, ई होगा या वाई होगा, और हार्ड साउंड तब आएगी जब जी के बाद कोई भी कॉन्सोनेंट होगा या ए या यू होगा। लेकिन इसके अलावा कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो माइंड में जी। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, जी की 2 डिफरेंट साउंड से रिलेटेड। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है देन मेक श्योर टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस बेल आइकन। जी तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।